अगर आपको अधिक मात्रा में कफ बनता है यानी बलगम, जैसे कि आप खांसते हो तो कफ बाहर निकलता है लेकिन पूरे तरीके से बाहर नहीं निकल पाता है, छाती जाम हो जाती है, सांस लेने में समस्या होती है, तो जो आप देख रहे हैं अदरक, एक ही बार के प्रयोग करने से आपको बहुत ही बेहतरीन रिजल्ट मिलेगा। लेकिन कैसे इसका उपयोग करना है वो मैं आपको बता देता हूं। आपको 2 से 3 इंच का एक अदरक का टुकड़ा लेना है, उसको छील देना है ऊपर का छिलका, बाकी को आप अपने मुंह में रख लीजिए और उसको धीरे धीरे चूसिए। जैसे जैसे उसका रस अंदर जाएगा आपका जमा हुआ कफ बाहर निकलता जाएगा। आप उपयोग करके देखें, पहले ही दिन से आपको बहुत ही बेहतरीन रिजल्ट मिलेगा।